हेलो, गुड इवनिंग। एम आई ऑडिबल? प्लीज ओके, प्लीज यू राइट योर अटेंडेंस इन द चैट बॉक्स। इज द स्क्रीन विजिबल? ओके, या सो वी वर डिस्कसिंग अबाउट फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ, दैट इज द फिफ्थ चैप्टर फ्रॉम योर साइंस टेक्स्ट बुक। या वी हैव डिस्कस्ड टिल we have discussed about cell, and then we have discussed about different components of the cell. Okay, so in that we have completed cytoplasm, nucleus, right? Cytoplasm is a fluid part, nucleus is present well defined in eukaryotic cells, it is not present well defined in prokaryotic cells, it is present as a vague structure in prokaryotic, and therefore it is labeled as nucleoid. And in eukaryotic cells, it is well defined, it has double membrane, right? And inside the nucleus, there is DNA and chromosomes, right? Rather, chromosome which is made up of DNA and proteins. यहाँ तक याद है सबको? Yes, okay. So now we'll start about the next, which is about cell organelles. Okay, so apart from cytoplasm, nucleus, there are other things which are there in the eukaryotic cell, as well as some things which are there in prokaryotic cell. These cell organelles help the cell to perform its different functions and to maintain the structure of your cell. Okay, when the structure of the cell is maintained, all the functions of the cells are correctly performed. Okay. So every cell has a membrane around it to keep its own contents separate from the external environment. Okay, जैसे न्यूक्लियस को मेम्ब्रेन है, सेल को खुद को प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, प्लांट सेल को जैसे फॉर एग्जाम्पल सेल वॉल है, राइट? तो ये सारी चीज़ें किस कारण है, ये मेम्ब्रेन क्यों है? ताकि अंदर का, सेल के अंदर का जो कंटेंट होगा वो और बाहर का एनवायरमेंट, इसमें कुछ ना कुछ बाउंड्री रहे. ओके, तो वैसे ही हर एक सेल ऑर्गेनेल को भी सेपरेट मेम्ब्रेन है. लार्ज एंड कॉम्प्लेक्स सेल्स इंक्लूडिंग सेल्स फ्रॉम मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स नीड अ लॉट ऑफ केमिकल एक्टिविटीज टू सपोर्ट देयर कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर एंड फंक्शन. टू कीप दीज एक्टिविटीज ऑफ डिफरेंट काइंड सेपरेट फ्रॉम ईच अदर, दीज सेल्स यूज मेम्ब्रेन बाउंड लिटिल स्ट्रक्चर विच आर कॉल्ड एज ऑर्गेनेल्स विद इन देम सेल्स. Okay, this is one of the features of eukaryotic cells that distinguish them from prokaryotic cells. Some of these organelles are visible only with an electron microscope. We have talked about the nucleus in a previous section. Some important examples of cell organelles which we will discuss now are endoplasmic reticulum, Golgi apparatus, lysosomes, mitochondria, and plastids. Okay, they are important because they carry out some very crucial functions in cells. Apart from these which are listed here, there are more cell organelles which include like chloroplast, which is present in plant cell only. Okay, chloroplast is not present in animal cells, but these are the organelles which are there in both vacuoles. So there are many more, we will discuss them briefly. After we will discuss about these all main organelles like endoplasmic reticulum, Golgi apparatus, lysosomes, mitochondria and plastids. इसमें हर एक ऑर्गेनेल का जो भी हम स्ट्रक्चर फंक्शन जो भी कुछ पढ़ेंगे ना, वो आपको अच्छे से याद रखना है, क्योंकि इंडिविजुअल ऑर्गेनेल पे भी नोट आता है. ओके, फॉर एग्जाम्पल
राइट अबाउट स्ट्रक्चर ऑफ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम और राइट अबाउट स्ट्रक्चर फंक्शन ऑफ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम, तो या फिर राइट अबाउट द स्ट्रक्चर एंड फंक्शन ऑफ न्यूक्लियस, ऐसे कोई भी सवाल आ सकते हैं। तो इसलिए एग्जाम के लिए प्रिपेयर करते वक्त हर एक ऑर्गेनेल के बारे में आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, ठीक है? तो अभी फर्स्ट विल स्टार्ट विथ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम, विच इज ऑल्सो उसका शॉर्ट फॉर्म है ईआर। द एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम और ईआर इज अ लार्ज नेटवर्क ऑफ मेम्ब्रेन बाउंड ट्यूब्स एंड शीट्स, ठीक है? तो जैसे हम लोग उसका डिटेल स्ट्रक्चर है क्या एक बार देखते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम का। नहीं, ओके, टेक्स्ट बुक में तो नहीं है, हम सिर्फ इतना पढ़ लेंगे अभी कि कैसे होता है कि यहाँ मेम्ब्रेन बाउंड लिखा है तो सिंगल मेम्ब्रेन होता है। आपने देखा होगा कि न्यूक्लियस में हमने पढ़ा था कि न्यूक्लियस हैज टू मेम्ब्रेन्स, दैट इज डबल मेम्ब्रेन। तो डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स हमारी सेल ऑर्गेनेल सिस्टम में तीन होते हैं, एक न्यूक्लियस है, माइटोकॉन्ड्रिया है और क्लोरोप्लास्ट है। इन तीनों को दो मेम्ब्रेन्स होती है और बाकी के ये जो हम लोग अभी पढ़ रहे हैं इन सबको सिंगल मेम्ब्रेन होती है। मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स इज एन इम्पॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी क्योंकि ये सिर्फ यूकैरियोटिक सेल्स का फीचर है टू हैव मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स, प्रोकैरियोटिक सेल्स का ये फीचर नहीं है। तो इसलिए एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल है विच इज देयर इन, इट हैज मेम्ब्रेन बाउंड ट्यूब्स एंड शीट्स, इट लुक्स लाइक अ लॉन्ग ट्यूब्यूल और राउंड और ऑब्लॉन्ग बैग्स, दैट इज वेसिकल्स। द ईआर मेम्ब्रेन इज सिमिलर इन स्ट्रक्चर टू द प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ओके, तो जैसे अपना प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगा वैसे ही ईआर का मेम्ब्रेन भी होगा। याद है आपको प्लाज्मा मेम्ब्रेन किस चीज का बना हुआ होता है? लिपिड्स, प्रोटीन्स, राइट? लाइपोप्रोटीनस होता है। देर आर टू टाइप्स ऑफ ईआर, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम दैट इज RER एंड स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम दैट इज SER। अभी इसके मेन फीचर्स क्या है? RER लुक्स रफ अंडर अ माइक्रोस्कोप क्योंकि बिकॉज इट हैज पार्टिकल्स कॉल्ड राइबोसोम्स अटैच टू इट्स सर्फेस, ठीक है? तो आप ऐसे इमेजिन करो कि अपनी स्लैंटिंग लाइन के जैसे लाइन्स है छोटी छोटी, ठीक है? वो और उनके ऊपर अगर कुछ डॉट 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 जैसा हो तो उसको हम लोग बोलेंगे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम। वो जो डॉट्स होंगे ना दोज विल बी राइबोसोम्स। राइबोसोम ये और एक सेल ऑर्गेनेल जैसा है, छोटा मेम्ब्रेन बाउंड सर्क्यूलर शेप के ऑर्गेनेल्स होते हैं जिनको राइबोसोम्स बोलते हैं। अगर राइबोसोम्स एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम पे है तो हम लोग उसे बोलेंगे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम, अगर नहीं है तो हम लोग उसे बोलेंगे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम। वो जैसे दिखते हैं ना उस हिसाब से उनका ये नाम रखा गया है। अगर उस पे कुछ डॉट डॉट्स आप डालते हो तो वो लाइन आपको रफ दिखेगी, राइट? इसलिए माइक्रोस्कोप के अंडर, तो इसलिए उसे रफ नाम दिया गया है और जिन पे नहीं होगा उन्हें स्मूथ नाम दिया गया है, ठीक है? द राइबोसोम्स विच आर प्रेजेंट इन ऑल एक्टिव सेल्स आर द साइट्स ऑफ प्रोटीन मैन्युफैक्चरर। ओके, तो राइबोसोम्स का मेन फंक्शन प्रोटीन मैन्युफैक्चरिंग में होता है, ठीक है? जैसे आपने कभी सेंट्रल डॉगमा ऑफ लाइफ ऐसा कुछ सुना होगा तो उसमें ऐसा होता है डीएनए, डीएनए से आरएनए होता है ट्रांसक्रिप्शन होके और आरएनए से ट्रांसलेशन होके प्रोटीन बनता है, ठीक है? तो ये जो प्रोसेस है ना, ये प्रोसेस आरएनए टू प्रोटीन, ये जो मेन पार्ट है ये राइबोसोम्स के अंदर होता है, इसलिए राइबोसोम्स को बोलते हैं कि उनके अंदर प्रोटीन मैन्युफैक्चर होता है। द मैन्युफैक्चर्ड प्रोटीन्स आर देन सेंट टू वेरियस प्लेसेस इन द सेल डिपेंडिंग ऑन नीड यूजिंग द ईआर। ओके, तो ईआर का फंक्शन क्या हुआ अभी कि जो प्रोटीन राइबोसोम के अंदर से सिंथेसाइज होके बाहर निकलेगा उसको सेल में जहां कहां उसकी जरूरत होगी वहां पे जाके पहुंचा देना। द एसईआर हेल्प्स इन द मैन्युफैक्चर ऑफ फैट मॉलिक्यूल्स और लिपिड्स इंपॉर्टेंट फॉर सेल फंक्शन। अभी न्यूट्रिएंट्स नाम का आपका कभी चैप्टर हुआ होगा अभी तक 9th तक, तो उसमें आपको पता होगा कि मेन जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसमें आता है कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, फैट्स, फैट्स या लिपिड्स, राइट? तो उसमें जैसे अभी प्रोटीन का हो गया, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम के फंक्शन में प्रोटीन्स का इंपॉर्टेंट काम है क्योंकि राइबोसोम्स वो प्रोटीन सिंथेसिस करेंगे और एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम के जो ट्यूब्स होंगे वो पर्टिकुलर प्रोटीन को सेल में जहां पे जरूरत है वहां तक पहुंचाएंगे। ये हो गया रफ एंडोप्लाज्मिक का। तो याद रखने के लिए बहुत आसान है, रफ है इसलिए उसके ऊपर राइबोसोम्स है, राइबोसोम का काम होता है प्रोटीन मैन्युफैक्चर करना, तो इसलिए रफ ईआर का काम हुआ वो प्रोटीन को सही जगह पे पहुंचाना।
अभी बच जाता है फिर दूसरा टाइप, दैट इज स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का काम क्या है, उसके ऊपर राइबोसोम्स नहीं है तो वो प्रोटीन सिंथेसिस में पार्ट नहीं लेगा। बचे हुए जो न्यूट्रिएंट्स है इंपॉर्टेंट, विच इंक्लूड्स फैट्स एंड लिपिड्स, तो अभी स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या करेगा, वो फैट्स और लिपिड्स का सिंथेसिस करेगा और जहां पे सेल में जहां जरूरत होगी उनकी वहां तक उन्हें पहुंचा देगा। सम ऑफ दिस प्रोटीन्स एंड लिपिड्स हेल्प इन बिल्डिंग द सेल मेम्ब्रेन। हमने जैसे अभी भी मैंने कहा था, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है वो लाइपोप्रोटीन से बनी है, मतलब लिपिड्स और प्रोटीन से बनी है। तो सेल मेम्ब्रेन तक, मतलब ऐसे यहाँ पे अगर आप देखने जाओगे तो आपको पता चलेगा। सेल का पहले एक से बाहर का जो दिखाया है वो सेल मेम्ब्रेन है, फिर उसके अंदर, और अभी जो सबसे अंदर आप देखने जाओगे तो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के लिए न्यूक्लियर एनवलप है, फिर आपको दिखेगा स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ये देखो यहाँ पे मैंने जूम किया है तो आपको दिखेगा स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहाँ पे है, राइट। उस पे कुछ भी छोटे छोटे डॉट्स नहीं दिख रहे, इसलिए उसे स्मूथ लेबल किया गया है। और आप देख सकते हो वहां पे ट्यूब्यूल लाइक स्ट्रक्चर है, ट्यूब जैसा कुछ है। और वैसे ही रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम अगर आप देखना चाहते हो तो यहाँ पे देखो जो न्यूक्लियस के एकदम करीब है, ओके, ये नेटवर्क जैसा ट्यूब्यूल्स का शीट्स का स्ट्रक्चर है जो न्यूक्लियस के एकदम करीब है उसे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहा है। रफ क्यों कहा है, तो अगर मैं यहाँ पे जूम करती हूँ तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे छोटे छोटे सर्क्यूलर कुछ दिख रहा है, राइट। वो सर्कल्स जो है वो राइबोसोम्स है, ठीक है, और क्योंकि वो राइबोसोम्स उस पे है इसलिए उसे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहा गया है। अभी जो मैंने सेंट्रल डॉग्मा कहा था, जिसमें जिसमें हमें पता है कि डीएनए से आरएनए बनता है, फिर आरएनए से प्रोटीन बनता है, तो ये डीएनए टू आरएनए ये जो काम है ये न्यूक्लियस के अंदर होता है, ओके, जो ट्रांसक्रिप्शन का होता है। फिर आरएनए टू प्रोटीन का काम राइबोसोम्स के अंदर होता है, राइबोसोम्स एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम को अटैच भी रहते हैं, फ्री भी रहते हैं। तो मान लो अभी अगर एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम के हिसाब से ऊपर राइबोसोम्स है, उनमें प्रोटीन सिंथेसिस होने वाला है, तो ये जरूरी है कि न्यूक्लियस और एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम एक दूसरे से अटैच्ड रहे, राइट। तभी वो आरएनए बाहर आके इमीजिएटली वो राइबोसोम्स तक पहुंच जाएगा और फिर उससे प्रोटीन्स हो जाएंगे, ये प्रोसेस है। तो इसलिए अगर आप इमेज में देखने जाओगे तो आपको पता चलेगा कि जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो जैसे न्यूक्लियस खत्म होता है वैसे स्टार्ट हो रहा है, ओके, समझ में आया, ये दिख रहा है आपके पिक्चर में, आपको क्लियर हो रहा है। तो जब भी आप डायग्राम बनाओगे आपको ये याद रखना है कि न्यूक्लियस से डायरेक्टली उसको एक्सटेंड करना है आपको, जब आप एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम बनाओगे तब। रेटिक्यूलम का मतलब होता है नेटवर्क, सो इट इज अ नेटवर्क ऑफ ट्यूब्स विच हेल्प्स इन द ट्रांसपोर्ट ऑफ और मैन्युफैक्चर एंड ट्रांसपोर्ट ऑफ प्रोटीन्स लिपिड्स एंड फैट्स। सो दिस इज द मेन फंक्शन ऑफ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम। ओके, नाउ सम ऑफ दिस प्रोटीन्स एंड लिपिड्स हेल्प इन बिल्डिंग द सेल मेम्ब्रेन। दिस प्रोसेस ऑफ बिल्डिंग द सेल मेम्ब्रेन यूजिंग ईआर इज नोन एज मेम्ब्रेन बायोजेनेसिस। तो एज द वर्ड सजेस्ट, बायोजेनेसिस, बायोलॉजिकल जनरेशन। सम अदर प्रोटीन्स एंड लिपिड्स फंक्शन एज एंजाइम्स एंड हॉर्मोन्स। ऑल्दो द ईआर वेरीज ग्रेटली इन अपियरेंस इन डिफरेंट सेल्स, इट ऑलवेज फॉर्म्स अ नेटवर्क सिस्टम। ओके, जिस मतलब जैसा भी सेल के अकॉर्डिंगली उसका लुक भले ही अलग हो, बट हर बार वो नेटवर्क सिस्टम तैयार करता है अपनी सेल में, और इसलिए उसके नाम में रेटिक्यूलम है, ठीक है। तो स्ट्रक्चर अगर आपको लिखने के लिए आया 1-2 मार्क के लिए तो उसमें आप लिखोगे कि वो शीट्स और ट्यूब्स के फॉर्म में होते हैं, ओके, उसके दो टाइप्स है, रफ और स्मूथ। रफ मतलब राइबोसोम्स है, स्मूथ मतलब राइबोसोम्स नहीं है। फंक्शन अगर पूछा जाएगा तो आपको फंक्शन क्या बताना है, प्रोटीन सिंथेसिस एंड ट्रांसपोर्ट ऑफ प्रोटीन्स टू डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द सेल। स्मूथ ईआर का फंक्शन होगा लिपिड्स एंड फैट्स का सिंथेसिस और उनका ट्रांसपोर्ट टू द रिस्पेक्टिव पार्ट ऑफ योर सेल। ओके, इज एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम क्लियर? अब ये था जैसे एनिमल सेल था, वैसे ही आप देख सकते हो प्लांट सेल में भी इस डायग्राम में एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम ज्यादा अच्छे से दिखाया गया है। देखो न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस से बाउंड जैसे ये नेटवर्क है ट्यूब्यूल्स का, जिसे लेबल किया गया है एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम। ओके, तो दोनों में है, प्लांट सेल एनिमल सेल बोथ हैव एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम।
Thus, one function of the ER is to serve as channels for the transport of materials, especially proteins, between various regions of the cytoplasm or between the cytoplasm and the nucleus. The ER also functions as a cytoplasmic framework, providing a surface for some of the biochemical activities of the cell. In the liver cells of the group of animals called vertebrates, SER plays a crucial role in detoxifying many poisons and ड्रग्स. ओके, तो नीचे सेपरेट कॉलम ही है आपको आपके लिए ईआर के फंक्शंस का. जैसे ऊपर आप लोग स्ट्रक्चर के बारे में लिख सकते हो अगर स्ट्रक्चर पे क्वेश्चन आ जाए, और नीचे जो है वो फंक्शंस बताए गए हैं. ओके, इज इट क्लियर अबाउट एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम? वेरी गुड. नाउ द सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेल इज गॉल्गी अपैरेटस. साइंटिस्ट के नाम से दिया गया. जैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम में प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर है, रेटिक्यूलम मतलब नेटवर्क है, तो इसलिए ऐसा नाम है. गॉल्गी अपैरेटस का नाम अपैरेटस जो अपना नॉर्मल मीनिंग है वो, और गॉल्गी साइंटिस्ट का नाम है. तो जिसने डिस्कवर किया, जिसको पहले दिखा, जिसने उसके फंक्शंस बताए, उसका नाम है इसलिए गॉल्गी अपैरेटस. उसका इमेज हम यहाँ पे जूम करके देखेंगे. गॉल्गी अपैरेटस जो है यहाँ पे देखो, प्लांट सेल में है गॉल्गी अपैरेटस. रफली उसका स्ट्रक्चर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जैसे ही ट्यूब्यूल्स है, बस वो ट्यूब्यूल्स आप देख सकते हो छोटे छोटे हो जा रहे हैं. ओके, ये प्लांट सेल में है. सिमिलरली एनिमल सेल आल्सो हैज गॉल्गी अपैरेटस. इसमें ये देखो यहाँ पे है. ओके, सेम स्ट्रक्चर है दोनों में. द गॉल्गी अपैरेटस फर्स्ट डिस्क्राइब्ड बाय कैमिलो गॉल्गी कंसिस्ट ऑफ अ सिस्टम ऑफ मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल्स दैट इज फ्लैटेंड सैक्स अरेंज्ड अप्रोक्सीमेटली पैरेलल टू ईच अदर इन स्टैक्स कॉल्ड सिस्टर्न्स. दीज मेम्ब्रेन्स ऑफन हैव कनेक्शंस विद द मेम्ब्रेन्स ऑफ ईआर एंड देयरफॉर कंस्टिट्यूट अनदर पोर्शन ऑफ कॉम्प्लेक्स सेल्यूलर मेम्ब्रेन सिस्टम. ठीक है, तो इनका कंटिन्यूएशन जैसे न्यूक्लियस से कंटिन्यूएशन में एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम आएगा, एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम के जो शीट्स होंगे उनके कंटिन्यूएशन में गॉल्गी अपैरेटस आ जाएगा. ठीक है, गॉल्गी अपैरेटस पैरेलल जैसे हमने देखा वो स्ट्रक्चर में पैरेलल या अरेंज्ड वेसिकल्स थे जो मेम्ब्रेन बाउंड है, अगेन सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड है, और वो पैरेलली जो रन कर रहे हैं उनको हम सिस्टर्न्स बोलते हैं. ओके, द मटेरियल सिंथेसाइज नियर द ईआर. मटेरियल मतलब क्या, अभी प्रोटीन लिपिड फैट्स जो भी कुछ होगा वो इज पैकेज्ड एंड डिस्पैच टू वेरियस टारगेट्स इनसाइड एंड आउटसाइड द सेल थ्रू द गॉल्गी अपैरेटस. इट्स फंक्शंस इंक्लूड स्टोरेज मॉडिफिकेशंस एंड पैकेजिंग ऑफ प्रोडक्ट्स इन वेसिकल्स. ओके, तो अभी जैसे मान लो एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम के ऊपर राइबोसोम से उनमें प्रोटीन सिंथेसाइज हो गया. स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम में लिपिड और फैट्स सिंथेसाइज हो गए, उसके बाद सिर्फ ईआर ने क्या किया, उन्हें आगे भेज दिया. अभी अगर सेल के पास इनफ अमाउंट ऑफ प्रोटीन लिपिड्स है तो अभी सेल को जरूरत नहीं है, तो उसका स्टोरेज गॉल्गी अपैरेटस में होगा. अगर रिक्वायर्ड है तो स्टोरेज के बाद नेक्स्ट फंक्शन आएगा उसका मॉडिफिकेशन. अभी ये जो प्रोटीन्स और ये सब सिंथेसाइज होता है ना, आप जैसे आगे इसमें पढ़ोगे आपको समझ में आ जाएगा कि मतलब इमीडिएटली वो यूज कर ले सेल, ऐसे नहीं होते. उसमें थोड़े से मॉडिफिकेशन लगते हैं जो हर एक सेल टाइप के अनुसार बदलते जाते हैं. तो वो जो मॉडिफिकेशन है वो सेल टाइप के अनुसार अपना गॉल्गी अपैरेटस करेगा. वंस दे आर मॉडिफाइड दे विल बी पैकेज्ड. पैकेज्ड मतलब क्या, सेल में जैसे प्रोटीन सिंथेसाइज भी होगा, प्रोटीन्स को मारने के लिए जो जो चीजें लगेगी वो भी अपने सेल्स में प्रेजेंट होती है. ठीक है, तो जैसे अगर कोई फॉरेन मटेरियल आएगा तो वो प्रोटीन मारने के लिए, बट अपने सेल का प्रोटीन तो प्रोटेक्टेड रहना चाहिए, तो इसलिए उसका प्रॉपर पैकेजिंग होता है. फिर पैकेजिंग हो जाने के बाद वो प्रोडक्ट्स जहाँ पे सेल में चाहिए वहाँ पे भेजने का काम गॉल्गी अपैरेटस करेगा. इन सम केसेस कॉम्प्लेक्स शुगर्स मे बी मेड फ्रॉम सिंपल शुगर्स इन गॉल्गी अपैरेटस. द गॉल्गी अपैरेटस इज ऑल्सो इन्वॉल्व इन द फॉर्मेशन ऑफ लाइजोजोम्स. ओके, तो ये लाइजोजोम क्या है ये भी हम लोग देखेंगे. सो गॉल्गी का स्ट्रक्चर जो है वो फर्स्ट पैराग्राफ में बताया गया है. फ्लैटेन सैक्स है, सिस्टर्न ही है, और उसके मेम्ब्रेन्स कनेक्टेड है एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम से.
देन द मटेरियल सिंथेसाइज नियर एयर, उसका जो काम है वो पैकेजिंग, डिस्पैच, ये सारा है. फिर स्टोरेज है, मॉडिफिकेशन है, और फिर उन्हें आगे भेजना. कैमिलो गोल्गी वॉज बॉर्न, अभी जिन्होंने ये गोल्गी अपरेटिस की खोज की, कैमिलो गोल्गी, ही वॉज बॉर्न एट कोर्टेनो नियर ब्रेशिया इन 1843. ही स्टडीड मेडिसिन एट द यूनिवर्सिटी ऑफ पेविया. आफ्टर ग्रेजुएटिंग ही कंटिन्यू टू वर्क इन पेविया एट द हॉस्पिटल ऑफ सेंट मेटियो. एट द टाइम मोस्ट ऑफ हिज इन्वेस्टिगेशन वर कंसर्न विद द नर्वस सिस्टम. इन 1872 ही एक्सेप्टेड द पोस्ट ऑफ चीफ मेडिकल ऑफिसर एट द हॉस्पिटल फॉर द क्रॉनिकली सिक एट द प्लेस. ही फर्स्ट स्टार्टेड हिज इन्वेस्टिगेशन इन टू द नर्वस सिस्टम इन अ लिटिल किचन ऑफ दिस हॉस्पिटल विच ही हैड कन्वर्टेड इन टू अ लेबोरेटरी. However, the work of greatest importance which Golgi carried out was a revolutionary method of staining individual nerve and cell structures. This method is referred to as the black reaction. This method uses a weak solution of silver nitrate and is particularly valuable in tracing the process and most delicate ramifications of cells. All through his life, he continued to work on these lines, modifying and improving this technique. Golgi received the highest honors and awards in recognition of his work. He shared the Nobel Prize with Santiago Cajal for their work on the structure of the nervous system. Okay, तो ये जो सिल्वर नाइट्रेट और स्टेनिंग है, ये स्टेनिंग की वजह से क्या होगा? एक पर्टिक्युलर कुछ तो मटेरियल, मान लो अगर स्टेन हुआ तो उसका पाथ जो है सेल में वो हमें पता चलेगा. ठीक है, नेक्स्ट इज अबाउट लाइजोसोम्स. अभी जो हमने गॉल्गी अपैरेटस में एंड में पढ़ा दैट इट इज इन्वॉल्व इन द फॉर्मेशन ऑफ लाइजोसोम. सो नाउ द नेक्स्ट थिंग इज व्हाट आर लाइजोसोम्स. स्ट्रक्चरली लाइजोसोम्स आर मेम्ब्रेन बाउंड सैक्स फिल्ड विथ डाइजेस्टिव एंजाइम्स. ओके, तो सिर्फ एक सैक है, एक सर्क्यूलर स्ट्रक्चर है. जैसे आप इसमें देखने जाओ तो ये देखो, सिर्फ एक गोल है जिसको लेबल किया गया है लाइजोसोम. सो इट इज अ मेम्ब्रेन बाउंड सैक विच हैज डाइजेस्टिव एंजाइम्स. अभी उसका फंक्शन क्या है वो हम लोग देखते हैं. दीज एंजाइम्स आर मेड बाय आरईआर. तो अब हमने देखा था कि प्रोटीन्स है वो प्लाज्मा, मतलब जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे प्रोटीन्स बनते हैं वो थोड़े से जाते हैं पहले तो अपनी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाने के लिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन का. उसके बाद कुछ होते हैं प्रोटीन जिनका फॉर्मेशन होता है एंजाइम्स में, और कुछ चीजों का होता है हॉर्मोन्स में. तो वो जो एंजाइम्स बन जाते हैं वो एंजाइम्स यहाँ पे काम आएंगे. ठीक है, आपने ये लाइन कभी सुनी होगी दैट ऑल एंजाइम्स आर प्रोटीन्स बट ऑल प्रोटीन्स आर नॉट एंजाइम्स, राइट? जैसे सारे जितने भी एंजाइम्स है वो सारे प्रोटीन्स ही है, अमीनो एसिड से ही बनेंगे वो. दीज एंजाइम्स आर मेड बाय आरईआर. तो नेचुरली Lysosomes are a kind of waste disposal system of the cell. These help to keep the cell clean by digesting any foreign material as well as worn out cell organelles. So, अभी जो जी सेल ऑर्गेनल्स खराब हो गए या जो फॉरेन मटेरियल एंटर हुआ है जो सेल को नहीं चाहिए, उन सब को मार देने का काम बेसिकली लाइसोसोम का है. ठीक है, फॉरेन मटेरियल्स एंटरिंग द सेल सच एज बैक्टीरिया और फूड एज वेल एज ओल्ड ऑर्गेनल्स एंड अप इन द लाइसोसोम विच ब्रेक कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस इन टू सिंपलर सब्सटेंसेस. लाइजोसोम्स आर एबल टू डू दिस बिकॉज दे कंटेन पावरफुल डाइजेस्टिव एंजाइम्स कैपेबल ऑफ ब्रेकिंग डाउन ऑल ऑर्गेनिक मटेरियल ड्यूरिंग द डिस्टर्बेंस इन सेल्यूलर मेटाबॉलिज्म. फॉर एग्जाम्पल, वेन सेल गेट्स डैमेज्ड, लाइजोसोम्स मे बर्स्ट एंड द एंजाइम्स डाइजेस्ट देयर ओन सेल. देयर फॉर लाइजोसोम्स आर नोन एज द सुसाइडल बैग्स ऑफ द सेल. ओके, सुसाइडल बैग्स क्यों? क्योंकि सेल खुद को ही उस टाइम पे खत्म कर देगा. अगर ऐसा लग रहा है कि सेल में कुछ गड़बड़ हुई है और वो गड़बड़ अगर मल्टीप्लाई होती जाए तो वो आजू बाजू के सेल्स को भी खराब कर देगी, या कोई प्रॉब्लम होगा उससे, तो फिर वो लाइजोसोम खुद से बर्स्ट आउट हो जाता है जिसकी वजह से वो डाइजेस्टिव एंजाइम सारे बाहर आ जाते हैं. अगर वो एंजाइम्स बाहर आ गए तो नेचुरली उनका काम सिर्फ ये है कि जो कॉम्प्लेक्स मटेरियल है जैसे लिपिड्स है, फैट्स है, उनको ब्रेक डाउन करने का, या फिर कार्बोहाइड्रेट्स है जो कॉम्प्लेक्स शुगर्स है उनको ब्रेक डाउन करके सिंपल शुगर्स में कन्वर्जन करना, ये उनका काम होता है. ठीक है, अगर एक बार सिंपल शुगर्स बन गए, सिंपल फैट्स बन गए, तो फिर मतलब फैटी एसिड्स में उनका कन्वर्जन हो गया, तो फिर वो सेल का जो एक्चुअल स्ट्रक्चर रिटेन हुआ है वो पूरा गिर जाएगा और इसकी वजह से सेल मर जाएगा. तो ये वो डाइजेस्टिव एंजाइम्स का काम है. अगर सेल नेचुरली फंक्शन कर रही है तो जो भी सेल में जो कुछ चीजें नहीं चाहिए वो सारी लाइजोसोम्स में जाके मर जाएगी.
अगर सेल को खुद को ही कुछ डैमेज हो गया तो लाइसोसोम बर्स्ट आउट होके उसमें जो डाइजेस्टिव एंजाइम्स है वो बाहर आ जाएंगे और सेल का जितना भी मटेरियल है वो खा जाएंगे, उसकी वजह से सेल पूरा का पूरा ही मर जाएगा। इसलिए दोज आर नेम्ड एज सुसाइडेड बैग्स ऑफ द सेल। ओके, इज इट क्लियर टिल लाइसोसोम्स एंड गॉल्गी अपैरेटस? एनी डाउट टिल दिस? ओके, वेरी गुड। नाउ विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट, दैट इज माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया आर नोन एज द पावर हाउस ऑफ द सेल। पावर हाउस मतलब क्या? जहाँ पे एनर्जी होगा उसे हम पावर हाउस बोलेंगे, राइट? पावर है मतलब एनर्जी है, उस हिसाब से माइटोकॉन्ड्रिया को नाम दिया गया। जैसे आप लोग अगर अभी देखने जाओगे ना तो फंक्शन के हिसाब से हर एक सेल ऑर्गेनेल को कोई ना कोई नाम है। जैसे लाइसोसोम्स को सुसाइडी बैग्स है, सो यू हैव टू रिमेंबर दिस। जो 1 मार्क के क्वेश्चन होते हैं, मैच द पेयर्स होते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स होते हैं, उसमें ये सारी चीज़ें पूछी जाती है। या फिर व्हाई लाइसोसोम्स आर नेम्ड टू बी सुसाइडेड बैग्स, तो उसमें आपको लिखना पड़ेगा कि जब भी ज़रूरत पड़ेगी तब वो खुद ही सेल को मारने के लिए काम आते हैं, इसलिए हम उन्हें सुसाइडेड बैग्स रेफर करते हैं। ओके, तो माइटोकॉन्ड्रिया को जैसे दूसरा नाम है पावर हाउस ऑफ द सेल, क्यों वो अभी हम देखेंगे। माइटोकॉन्ड्रिया हैव टू मेम्ब्रेन कवरिंग्स। जैसे मैंने शुरू में ही कहा था कि जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, गॉल्गी अपैरेटस है, लाइसोसोम्स है, ये सारे सिंगल मेम्ब्रेन है, मतलब उन्हें सिर्फ एक ही कवरिंग है। अगर किसी चीज़ को दो कवरिंग्स होते हैं तब हम उन्हें बोलते हैं कि डबल मेम्ब्रेनस ऑर्गेनेल्स। जैसे माइटोकॉन्ड्रिया प्लांट्स में क्लोरोप्लास्ट और न्यूक्लियस, ये तीन चीज़ें हैं जिनमें दो मेम्ब्रेन्स है। द आउटर मेम्ब्रेन इज पोरस वाइल द इनर मेम्ब्रेन इज डीपली फोल्डेड। माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर देखते हैं तो हमें तब आपको पता चलेगा। ये देखो, ये जो है ये माइटोकॉन्ड्रिया है। ओके, इसमें दो मेम्ब्रेन्स तो एकदम क्लियरली नहीं दिखाई दे रही, बट वेगली आप ऐसा देख सकते हो कि जो बाहर पिंक कलर का दिख रहा है वो सेकेंड आउटर मेम्ब्रेन है, उसके बाद एक इनर, जैसे वो पिंक के यहाँ पे एक आज आ जा रहा है, वो आउटर मेम्ब्रेन होता है, वो पोरस होता है, ठीक है? उससे कुछ भी चीज़ अंदर जा सकती है, पोरस है तो, राइट? और जो अंदर का मेम्ब्रेन है ना वो डीपली फोल्डेड है, जो आपको अंदर फोल्ड्स दिख रहे हैं, फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस दिख रहे हैं, राइट? सो दैट इज इनर मेम्ब्रेन ऑफ द माइटोकॉन्ड्रिया। एंड देन दिस फोल्ड्स इंक्रीज द सरफेस एरिया फॉर एटीपी जनरेटिंग केमिकल रिएक्शंस, ठीक है? ये फोल्ड्स क्यों होते हैं, इसका भी रीजन है। हर एक ऑर्गेनेल के लिए ये फोल्ड्स नहीं है, सिर्फ माइटोकॉन्ड्रिया में ही है। और ये फोल्ड्स की वजह से क्या होता है, तो जो सरफेस एरिया है वो पर्टिकुलर वो मेम्ब्रेन का बढ़ जाएगा। अगर सिर्फ एक सर्कल है तो जो सरफेस एरिया मिलेगा उससे ज्यादा सरफेस एरिया ये फोल्ड्स की वजह से आता है, ठीक है? और ये ज्यादा सरफेस एरिया क्यों चाहिए, क्योंकि अपनी सेल को ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए, मतलब ज्यादा एटीपी सिंथेसिस करने के लिए जगह चाहिए, तो उस वजह से ये फोल्ड होते हैं। ओके, द एनर्जी रिक्वायर्ड फॉर वेरियस केमिकल एक्टिविटीज नीडेड फॉर लाइफ इज रिलीज्ड बाय माइटोकॉन्ड्रिया इन द फॉर्म ऑफ एटीपी। ओके, द फुल फॉर्म ऑफ एटीपी इज एडिनोसिन ट्राई फॉस्फेट मॉलिक्यूल्स। तो ये जो एटीपी सिंथेसिस का काम है, स्टोरेज का काम है, ये मेनली माइटोकॉन्ड्रिया से होता है और इसलिए उसे पावर हाउस बोला जाता है। तो जैसे हमने ऊपर पढ़ा था कि प्रोटीन का सिंथेसिस है, प्रोटीन का पैकेजिंग है, उनका डिस्पैच है, ये सारी चीज़ों के लिए एनर्जी लगती है। तो वो जो एनर्जी है वो एटीपी के फॉर्म में सेल कंज्यूम करती है। ओके, तो वो सेल को मिलने के लिए माइटोकॉन्ड्रिया का मेन फंक्शन है। नाउ द एनर्जी, ये हो गया एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। एटीपी इज ऑल्सो नोन एज एनर्जी करेंसी ऑफ द सेल। द बॉडी यूजेस एनर्जी स्टोर्ड इन एटीपी फॉर मेकिंग न्यू केमिकल कंपाउंड्स एंड फॉर मैकेनिकल वर्क। माइटोकॉन्ड्रिया आर स्ट्रेंज ऑर्गेनेल्स इन द सेंस दैट दे हैव देयर ओन डीएनए एंड राइबोसोम। देयरफॉर माइटोकॉन्ड्रिया आर एबल टू मेक सम ऑफ देयर ओन प्रोटीन्स। ओके, व्हाई इट इज स्ट्रेंज, बिकॉज जैसे देखो अभी एक सेल है, ठीक है?
सेल के अंदर एक न्यूक्लियस है, वो न्यूक्लियस के अंदर डीएनए है, तो हम उसे ही अब सेल का डीएनए रेफर करेंगे, राइट? वो डीएनए से आरएनए प्रोटीन सब सेल का चल रहा है। बाकी ईआर जैसे हमने देखा, गॉल्गी अपैरेटस देखा, लाइजोसोम्स देखा, उनका सेल के हिसाब से डिफरेंट फंक्शंस है, उनका खुद का डीएनए, खुद के प्रोटीन्स नहीं है, जो सेल के लिए रेगुलर लगेंगे ना वही उनमें है। बट माइटोकॉन्ड्रिया में उसके खुद का डीएनए है और खुद के प्रोटीन्स भी वो बना लेता है। ये स्ट्रेंज है। और ये क्यों ऐसा, मतलब इसके बारे में बहुत थियोरीज है कि माइटोकॉन्ड्रिया शायद से बैक्टीरियल सेल जैसा कुछ था जो यूकैरियोटिक सेल में इमर्ज हो गया, ओके? और फिर उसमें आके उसने खुद का काम स्टार्ट कर दिया एटीपी जनरेशन का और सेल में रहने लगा। तो इवोल्यूशन के टाइम पे ये एक्टिविटी हुआ, इसलिए उसके पास खुद का डीएनए रिटेन हो गया है। तो माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए ये अलग कंसेप्ट है। जैसे अपना जो सेल का न्यूक्लियस के अंदर जो डीएनए रहता है, वी लेबल इट एज जीनोमिक डीएनए, ओके? और सेकेंड टाइप ऑफ डीएनए इज माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए, विच इज अ बिट डिफरेंट फ्रॉम योर न्यूक्लियर, दैट इज जीनोमिक डीएनए। नेक्स्ट थिंग इज प्लास्टिड्स। प्लास्टिड्स आर प्रेजेंट ओनली इन प्लांट सेल्स, तो प्लास्टिड्स में ही क्लोरोप्लास्ट। देर आर टू टाइप्स ऑफ प्लास्टिड्स, क्रोमोप्लास्ट कलर्ड प्लास्टिड्स एंड ल्यूकोप्लास्ट, व्हाइट और कलरलेस प्लास्टिड्स। तो ल्यूकोस, क्रोमो का मीनिंग होता है कलर, तो इसलिए कलर्ड प्लास्टिड्स प्लास्टिड्स को बोलेंगे क्रोमोप्लास्ट, और जो कलरलेस होंगे ल्यूकोस, ल्यूकोस का मतलब होता है व्हाइट, इसलिए ल्यूकोप्लास्ट। क्रोमोप्लास्ट कंटेनिंग द पिगमेंट क्लोरोफिल आर नोन एज क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट आर इम्पॉर्टेंट फॉर फोटोसिंथेसिस इन प्लांट्स। क्लोरोप्लास्ट ऑल्सो कंटेन वेरियस येलो और ऑरेंज पिगमेंट्स इन एडिशन टू क्लोरोफिल। ल्यूकोप्लास्ट आर प्राइमरी और प्राइमरीली ऑर्गेनल्स इन विच मटेरियल सच एज स्टार्च, ऑयल्स एंड प्रोटीन्स, प्रोटीन ग्रेन्यूल्स आर स्टोर्ड। द इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द क्लोरोप्लास्ट कंसिस्ट ऑफ न्यूमरस मेम्ब्रेन लेयर्स एम्बेडेड इन मटेरियल कॉल्ड स्ट्रोमा। दीज आर सिमिलर टू माइटोकॉन्ड्रिया इन एक्सटर्नल स्ट्रक्चर। लाइक द माइटोकॉन्ड्रिया, प्लास्टिड्स ऑल्सो हैव देयर ओन डीएनए एंड राइबोसोम्स, इसलिए दे कैन मेक देयर ओन प्रोटीन्स। जो ये प्लांट सेल है, तो इसमें हमें क्लोरोप्लास्ट दिखेगा, ये देखो क्लोरोप्लास्ट। और जो स्ट्रोमा रेफर किया गया है, अगर आप थोड़ा सा और जूम करके देखेंगे तो आपको दिख रहा होगा कि वो ग्रीन जो है उसमें थोड़े सर्कल जैसे कुछ दिख रहा है। तो वो जो है वो इंडिविजुअल मेम्ब्रेन से, और जैसे हम लोग रुपये का अगर स्टैक बनाए, एक एक रुपए का, तो वह कैसे बनेगा, वैसे स्टैक से। तो इसलिए वो सबको स्ट्रोमा ऐसे रेफर कर दिया गया है। ओके, सो दिस वाज अबाउट प्लास्टिड्स। अभी प्लास्टिड का भी अगर आपको नोट आए, तो आपको ये दो चीजें लिखनी है कि दो टाइप्स के प्लास्टिड होते हैं, ल्यूकोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट। फिर क्रोमोप्लास्ट में आएगा क्लोरोप्लास्ट, और क्लोरोप्लास्ट क्योंकि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए उस पर थोड़ा सा ज्यादा बोलना पड़ेगा आपको अगर प्लास्टिड में नोट आए तो, कि क्लोरोफिल कंटेनिंग है, तो इसलिए उनको क्लोरोप्लास्ट रेफर किया गया है। सिर्फ प्लांट सेल में पाए जाते हैं वो, और जो स्ट्रोमा वगैरह है वो। तो अलग अलग सेपरेट डीएनए और उनका राइबोसोम, क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया, ये दो ऑर्गेनेल्स को है। बाकी के ऑर्गेनेल्स अपना सेल का जो डीएनए, राइबोसोम्स, ये सारा चीजें हैं, यही यूज करते हैं। नाउ द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेल्स आर वैक्यूल्स। वैक्यूल्स आर स्टोरेज सैक्स फॉर सॉलिड और लिक्विड कंटेंट्स। वैक्यूल्स आर स्मॉल साइज इन एनिमल सेल्स, वाइल प्लांट सेल्स हैव वेरी लार्ज वैक्यूल्स। द सेंट्रल वैक्यूल ऑफ सम प्लांट सेल्स मे ऑक्यूपाई 50 to 90% ऑफ द सेल वॉल्यूम। हम लोग अगर इमेज में देखने जाए, तो ये जो बड़ा सा दिखा है न्यूक्लियस के इमीजिएटली, उसको लेबल है क्या, देखते हैं हम लोग, नहीं उसको एक सा सेपरेट लेबल नहीं किया गया है, बट न्यूक्लियस के करीब जो एकदम बड़ा सा दिख रहा है आपको, जिसने सेल का मोस्ट ऑफ द पोर्शन ऑक्यूपाई कर लिया है, उसे वैक्यूअल कहते हैं। जैसे आप देख रहे हो कि प्लांट सेल में वो इतना बड़ा है, और एनिमल सेल में अगर आप डायग्राम बनाने जाओ एनिमल सेल का, प्लांट सेल का, तो उसमें जैसे लाइजोसोम्स बनाते हैं, वैसे ही सिमिलरली हम लोग वैक्यूल्स बनाते हैं, सिर्फ छोटे छोटे सर्कल्स। तो इतना छोटा साइज का वो एनिमल सेल्स में है, बट प्लांट सेल्स में वो अच्छा खासा बड़ा रहता है। जैसे हमने अभी पढ़ा कि वैक्यूल्स कैन ऑक्यूपाई ऑलमोस्ट 50 to 90% ऑफ योर सेल, ऑफ द प्लांट सेल वॉल्यूम। इन प्लांट सेल्स वैक्यूल्स आर फुल ऑफ सेल सैप एंड प्रोवाइड टर्जिडिटी एंड रिजिडिटी टू द सेल।
Many substances of importance in life of the plant cell are stored in vacuoles. These include amino acids, sugars, various organic acids, and some proteins. तो जो भी सारे इम्पॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स है वो सारे वो वैक्यूल्स में स्टोर्ड रहेंगे. तो इसलिए वैक्यूल्स का मेन फंक्शन है स्टोरेज ऑफ इम्पॉर्टेंट सब्सटेंसेस. ठीक है. दीज इंक्लूड इन सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिजम्स लाइक अमीबा द फूड वैक्यूल्स कंटेन द फूड आइटम्स दैट अमीबा हैज कंज्यूम्ड. इन सम यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स स्पेशलाइज्ड वैक्यूल्स ऑल्सो प्ले इंपॉर्टेंट रोल्स इन एक्सपेलिंग एक्सेस वाटर एंड सम वेस्ट फ्रॉम द सेल. तो हर एक सेल के हिसाब से वैक्यूअल्स का फंक्शन अलग अलग होता है, बट मेन फंक्शन इज स्टोरेज ऑफ इम्पॉर्टेंट सब्सटेंसेस. ओके, इज इट क्लियर टिल सेल ऑर्गेनेल? ईच सेल दस अक्वायर्स इट्स स्ट्रक्चर एंड एबिलिटी टू फंक्शन बिकॉज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इट्स मेम्ब्रेन एंड ऑर्गेनेल्स इन स्पेसिफिक वेज. तो हर एक सेल के हिसाब से उसका डिफरेंट स्ट्रक्चर एंड फंक्शन मेंटेन किया जाएगा. वो फंक्शन मेंटेन होने के लिए हर एक ऑर्गेनेल को अपना अपना अलग अलग काम करना पड़ेगा. जब ये सिंक्रोनस काम होगा तब भी वो सेल का जो इम्पोर्टेंट फंक्शन है वो काम करता रहेगा. दस सेल दस हैज अ बेसिक स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन. ये जो हमने अभी पढ़ा ये बेसिक है. ओके, हर एक सेल के टाइप के हिसाब से उसका प्लस माइनस होता है. फॉर एग्जाम्पल, नर्व सेल है, आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है. तो जो उसका फंक्शन होगा ना उस हिसाब से उसमें उस सेल में हर एक ऑर्गेनेल का अमाउंट या हर एक ऑर्गेनेल का फंक्शन ये थोड़ा सा चेंज होता है, बट मेन जो फोकस्ड है ये इतने सारे ऑर्गेनेल्स होते हैं और इनका डिफरेंट फंक्शन होता है. जैसे आरबीसीज में न्यूक्लियस नहीं होता है. ठीक है, तो हर एक सेल का अपना अपना एक कुछ आइडेंटिटी है, उसके फंक्शन के हिसाब से वो डिफाइन होते जा गया है. तो इसलिए उसका स्ट्रक्चर भी अलग होता है, इसलिए उनके ऑर्गेनेल्स का अमाउंट भी अलग होता है और ऑर्गेनेल का फंक्शन करने का तरीका भी अलग होता है, बट फंक्शन सेम होता है. राइबोसोम्स किसी भी सेल में जाए वो फंक्शन तो प्रोटीन सिंथेसिस का ही करेंगे, कुछ अलग नहीं करेंगे. बस कौन सा प्रोटीन बनाना है और कितना बनाना है वो सेल टाइप के हिसाब से डिफर करेगा. दैट्स इट. दिस हेल्प्स द सेल टू परफॉर्म फंक्शंस लाइक रेस्पिरेशन, ऑब्टेनिंग न्यूट्रिशन एंड क्लियरिंग ऑफ वेस्ट मटेरियल और फॉर्मिंग न्यू प्रोटीन्स. तो हमने जैसे देखा हर एक ऑर्गेनेल स्पेसिफिक है हर एक काम के लिए. एक ही ऑर्गेनेल सारे काम नहीं कर रहा है. अलग अलग, जैसे अपना पूरा इंसान जैसे काम अलग अलग करते हैं वैसे ही ये है. राइट. सेल का भी स्ट्रक्चर, जैसे अपना बिल्डिंग का स्ट्रक्चर बनने के लिए जैसे अलग अलग लोग अलग अलग काम करेंगे, वैसे ही सेल का फंक्शन होने के लिए और सेल का स्ट्रक्चर मेंटेन रहने के लिए हर एक ऑर्गेनेल अलग अलग काम करेगा, तभी वो अच्छे से फंक्शन कर पाएगा. दस द सेल इज अ फंडामेंटल स्ट्रक्चरल यूनिट ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स. इट इज ऑल्सो द बेसिक फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ. तो जैसे देखो हर एक जो अपना फंक्शन होगा वो पूरा का पूरा बॉडी का फंक्शन वो सेल के ऊपर डिपेंड करेगा. जैसे हमने देखा बॉडी में डिफरेंट ऑर्गन्स है, डिफरेंट ऑर्गन्स आर मेडअप ऑफ डिफरेंट टिश्यूज, डिफरेंट टिश्यूज आर मेडअप ऑफ अल्टीमेटली डिफरेंट सेल्स. तो अगर कोई सेल का ही फंक्शन अफेक्ट हो गया तो वो टिश्यू पे दिखेगा, वो ऑर्गन पे दिखेगा और इसलिए पूरा बॉडी का फंक्शन हिल जाएगा. इसलिए सेल को बेसिक यूनिट स्ट्रक्चरल भी कहा गया है, क्योंकि स्ट्रक्चर जो है अपने बॉडी का वो भी सेल्स पे ही डिपेंड करेगा, फंक्शन जो है अपने बॉडी का वो भी सेल्स पे ही डिपेंड करेगा. इसलिए स्ट्रक्चरल फंक्शनल फंडामेंटल यूनिट है सेल. ठीक है, यहाँ तक ऑर्गेनेल्स के बारे में सब कुछ समझ में आ गया. हम एक बार रिवाइज करते हैं क्विकली. मेन थिंग्स जो सेल्स में है वो है न्यूक्लियस, साइटोप्लाज्म एंड सेल ऑर्गेनेल्स. इन दो सेल ऑर्गेनेल्स द मेन दैट वी हैव लर्नड आर एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम, गॉल्गी अपैरेटस, लाइजोसोम्स, माइटोकॉन्ड्रिया, प्लास्टिड्स एंड वैक्यूल्स. आउट ऑफ देम एवरी एवरी सिंगल ऑर्गेनेल हैज इट्स ओन पर्टिकुलर फंक्शन. जैसे ईआर का फंक्शन है प्रोटीन्स को बनाना और उनको प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक पहुंचाना. गॉल्गी अपैरेटस का फंक्शन है ईआर ने जो प्रोटीन बनाया है उसको स्टोर करना, उसको मॉडिफाई करना, उसको पैकेज करना और फिर उसको भेजना अलग अलग सेल को जहाँ पे जरूरत होगी वहां पे. लाइजोसोम्स का फंक्शन है दे आर नोन एज सुसाइडल बैग्स. तो इसलिए उनका फंक्शन है जो भी कुछ वेस्ट होगा वो क्लियर ऑफ कर देना. अगर सेल में कोई प्रॉब्लम है तो खुद बर्स्ट हो जाके पूरे सेल को मार देना, इसलिए सुसाइडल बैग्स नाम दिया गया है.
माइटोकॉन्ड्रिया दीज आर ऑल्सो नोन एज पावर हाउस ऑफ द सेल. क्यों? क्योंकि उनका फंक्शन है टू जनरेट एटीपी. एटीपी इज एनर्जी करेंसी ऑफ द सेल. जो भी सेल का कोई भी फंक्शन होगा वो परफॉर्म करने के लिए जो एनर्जी ली जाएगी दैट विल बी थ्रू एटीपी. और इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस बोला जाएगा क्योंकि वो एटीपी से रिलेटेड है. द नेक्स्ट थिंग दैट वी हैव स्टडीड इज प्लास्टिड्स. प्लास्टिड्स के दो टाइप है, ल्यूकोप्लास्ट एंड क्रोमोप्लास्ट. क्रोमोप्लास्ट में इंपॉर्टेंट है क्लोरोप्लास्ट. क्लोरोप्लास्ट का फंक्शन हम सबको पता है, फोटोसिंथेसिस. तो प्लास्टिड्स विल बी प्रेजेंट ओनली इन प्लांट सेल्स एंड नॉट इन एनिमल सेल्स. माइटोकॉन्ड्रिया में एक बात रह गई, उनका खुद का डीएनए है खुद के राइबोसोम से, तो इसलिए खुद के प्रोटीन्स भी है. माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड्स दो चीजें ऐसी है जो डबल मेम्ब्रेन बाउंड है, बाकी की सारी सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड है. उसके बाद नेक्स्ट हमने देखा वैक्यूल्स. वैक्यूल्स जो है वो स्टोरेज के लिए काम करते हैं. जो न्यूट्रिएंट्स हमारी सेल के बनते हैं वो सारे स्टोर होते हैं वैक्यूल्स में जाके. और वैक्यूल्स प्लांट सेल में बहुत बड़े होते हैं, एनिमल सेल्स में बहुत छोटे होते हैं. ठीक है, तो ये रिवाइज हो गए सारे ऑर्गेनेल्स. यही जो हमने अभी रिविजन किया ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है ये पर्टिकुलर ऑर्गेनेल के. आपको जब नोट लिखना है तो ये पॉइंट्स को एक्सपांड करना है. ओके, सो विल सॉल्व दिस क्वेश्चन. जो भी जितना भी छोटे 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 जो होंगे बेसिक पॉइंट्स जो होंगे आंसर के वो आप बस लिख दो. कैन यू नेम द टू ऑर्गेनेल्स वी हैव स्टडीड दैट कंटेन देयर ओन जेनेटिक मटेरियल? प्लीज राइट डाउन योर आंसर इन द चैट बॉक्स. यस, माइटोकॉन्ड्रिया करेक्ट. एंड द अदर वन? प्लास्टिड्स. वेरी गुड. स्पेसिफिकली क्लोरोप्लास्ट. परफेक्ट. तो माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट. द नेक्स्ट इज इफ द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द सेल इज डिस्ट्रॉयड ड्यू टू सम फिजिकल और केमिकल इन्फ्लुएंस व्हाट विल हैपन? अगर सेल में कुछ प्रॉब्लम हो गया तो क्या होगा? लाइसोसोम्स. करेक्ट, वेरी गुड. लाइसोसोम्स विल बर्स्ट एंड कंप्लीटली डाइजेस्ट द सेल. नेक्स्ट, व्हाई आर लाइसोसोम्स नोन एज सुसाइडल बैग्स? तो जो आपने ऊपर लिखा वही उसका आंसर है कि क्योंकि वो अगर हार्श कंडीशन में सेल को खुद ही खा जाता है इसलिए सुसाइडल बैग्स बोलते हैं. नेक्स्ट, वेर आर प्रोटीन सिंथेसाइज इनसाइड द सेल? प्रोटीन का सिंथेसिस कहाँ पे होता है? राइबोसोम. करेक्ट, राइबोसोम. या फिर आप लिखो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एंड राइबोसोम. ठीक है, तो मेनली तो राइबोसोम ही है उसका आंसर. ओके, द नेक्स्ट पार्ट दैट वी हैव टू फिनिश इज सेल डिवीजन. सो वी विल क्विकली फिनिश इट. व्हाट इज सेल डिवीजन? न्यू सेल्स आर फॉर्मड इन ऑर्गेनिजम्स इन ऑर्डर टू ग्रो, टू रिप्लेस ओल्ड डेड एंड इंजर्ड सेल्स एंड टू फॉर्म गैमेट्स रिक्वायर्ड फॉर रिप्रोडक्शन. द प्रोसेस बाय विच न्यू सेल्स आर मेड इज नोन एज सेल डिविजन. देर आर टू मेन टाइप्स ऑफ सेल डिविजन, दैट इज माइटोसिस एंड मियोसिस. द प्रोसेस ऑफ सेल डिविजन बाय विच मोस्ट ऑफ द सेल्स डिवाइड फॉर ग्रोथ इज कॉल्ड माइटोसिस. इन दिस प्रोसेस ईच सेल कॉल्ड मदर सेल डिवाइड्स टू फॉर्म टू आइडेंटिकल डॉटर सेल्स. द डॉटर सेल्स हैव द सेम नंबर ऑफ क्रोमोजोम्स एज मदर सेल. इट हेल्प्स इन ग्रोथ एंड रिपेयर ऑफ द टिश्यूज इन ऑर्गेनिज्म. स्पेसिफिक सेल्स ऑफ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स और टिश्यूज इन एनिमल्स एंड प्लांट्स डिवाइड टू फॉर्म गैमेट्स विच आफ्टर फर्टिलाइजेशन गिव राइज टू ऑफ स्प्रिंग. दे डिवाइड बाई डिफरेंट प्रोसेस कॉल्ड मियोसिस विच इन्वॉल्व टू कंजिक्यूटिव डिविजन. तो ये जो चीजें हैं ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है. माइटोसिस एंड मियोसिस ये दो टाइप्स है सेल डिविजन के. तो जो अपनी नॉर्मल जैसे स्किन सेल्स है, बाकी की जो ऑर्गन के सेल्स है ना, सोमैटिक सेल्स जिनको बोलते हैं, वो सारे माइटोसिस से ग्रो होते हैं, ये डिवाइड होते हैं. माइटोसिस मतलब क्या? जैसे ये है सिंपली एक मदर सेल है. मदर सेल में जितने आप देख सकते हो चार क्रोमोसोम्स है, तो उतने ही चार क्रोमोसोम्स अपने डॉटर सेल में भी मेंटेन किए जाएंगे. ठीक है, और अगर आप मियोसिस देखोगे तो देखो अलग परमिटेशन कॉम्बिनेशन में वो है,
और मियोसिस में दो टाइप के डिवीजन होते हैं, जैसे पहला डिवीजन हुआ विच वॉज सिमिलर टू माइटोसिस, एंड द सेकेंड टाइप ऑफ डिवीजन हुआ जिसमें चार सेल्स तैयार हो गए। वन मदर सेल से अगर दो सेल्स बन रहे तो दैट इज माइटोसिस, वन मदर सेल से चार सेल्स बन रहे तो दैट इज मियोसिस। माइटोसिस में क्रोमोसोम नंबर रिटेन होता है, मियोसिस में क्रोमोसोम नंबर हाफ होता है। मियोसिस कौन से सेल्स में होता है? जो रिप्रोडक्टिव सेल्स है, जैसे स्पर्म सेल, एग सेल, प्लांट के जो गैमेट्स होंगे उसमें। इसमें क्यों ऐसा होता है? क्योंकि जब दो सेल्स का जब फ्यूजन होगा तो क्रोमोसोम नंबर बढ़ता जाएगा। अगर जितने पहले मदर सेल में थे उतने ही डॉटर सेल में आ गए, तो अगर वो डॉटर सेल में वो नंबर रिड्यूस हो रहा है तो जब फ्यूजन होगा तो फिर से वो नंबर रिटेन किया जाएगा। इसलिए हमारा क्रोमोसोम नंबर मेंटेन्ड है। व्हेन अ सेल डिवाइड्स बाय मेयोसिस इट प्रोड्यूसेस फोर न्यू सेल्स इंस्टेड ऑफ जस्ट टू। द न्यू सेल्स ओनली हैव हाफ द नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स देन दैट ऑफ द मदर सेल्स। कैन यू थिंक एज टू व्हाई द क्रोमोसोम नंबर हैज रिड्यूस टू हाफ इन डॉटर सेल्स? तो ये जो चीज है जो मैंने अभी बताई वही है उसका रीजन, कि अगर मान लो उतना ही क्रोमोसोम नंबर मेंटेन रहा चार, तो जब फ्यूजन होगा दो सेल्स का तब आठ क्रोमोसोम बन जाएंगे। तो ऐसे तो हर एक चीज में क्रोमोसोम बढ़ते जाते, बट ऐसा नहीं होता है। जो क्रोमोसोम नंबर है दैट इज मेंटेन्ड, राइट? कितने क्रोमोसोम्स होते हैं ह्यूमन में? ह्यूमंस में क्रोमोसोम नंबर कहीं पे पड़ा है 46, करेक्ट। उसमें 44, 23 पेयर्स, करेक्ट। और एक्स एक्स या एक्स वाई विच डिसाइड्स द जेंडर, करेक्ट। 23 पेयर्स और 46 क्रोमोसोम। तो ये नंबर मेंटेन हुआ हो रहा है, राइट? मान लो अगर माइटोसिस, जो अपने रिप्रोडक्टिव सेल्स है, वो अगर माइटोसिस से ही डिवाइड होते रहते तो कैसे हो जाता कि 46 क्रोमोसोम्स है, फिर उसका डिवीजन हुआ तो दो सेल्स में 46 ही हो गए। जब 46 का पेयरिंग हो गया तो 46 मल्टीप्लाइड बाय 2 विच इज नाइन्टी टू। तो 92 क्रोमोसोम्स अगले जनरेशन में आ जाते। तो ऐसा होता है क्या? अपने पिछले जनरेशन को भी 46 क्रोमोसोम्स ही थे, हम में भी 46 है, हमारे आगे की जनरेशन को भी 46 ही रहेंगे। तो दैट इज बिकॉज ऑफ मियोसिस, कि मियोसिस के टाइम पे 23 23 सेपरेट हो गए, 46 का हाफ डिवीजन हो गया। तो 23 एक सेल में है, 23 स्पर्म सेल में है, तो जब दो सेल्स का फ्यूजन होगा तब फिर से 46 ही हो जाएगा। तो इसलिए वो नंबर मेंटेन रहता है, इसलिए रिप्रोडक्टिव सेल्स में मियोसिस होता है। और क्योंकि माइटोसिस जो अलग अलग टाइप्स जो बाकी के सेल्स है जिनको बेसिकली ग्रोथ और रिपेयर टिश्यू का लगता है, वो सेल टाइप में सब में माइटोसिस होगा और रिप्रोडक्टिव सेल्स में मियोसिस होगा। ओके, इज इट क्लियर अबाउट द सेल डिवीजन? टू टाइप्स ऑफ सेल डिवीजन। आपको उसका डायग्राम थोड़ा अच्छे से करके रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर माइटोसिस मियोसिस का डिफरेंस भी आ जाए तो आप, अगर डायग्राम सिर्फ आपको याद आ जाएगा तो आप ये लिख पाओगे कि माइटोसिस से दो सेल्स बनेंगे मदर सेल से, मियोसिस में चार डॉटर सेल्स बनेंगे, फिर क्रोमोसोम नंबर माइटोसिस में रिटेन होगा, मियोसिस में हाफ हो जाएगा। माइटोसिस कौन से सेल्स में? तो सोमेटिक सेल्स में, मियोसिस रिप्रोडक्टिव सेल्स में, माइटोसिस ग्रोथ एंड रिपेयर के काम आएगा, मियोसिस रिप्रोडक्शन के टाइम पे काम आएगा। ओके, ये चार पॉइंट्स तो आप डिफरेंस के लिख सकते हो दोनों में। ओके, सो इज इट क्लियर अबाउट दिस चैप्टर? फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ सब समझ में आ गया? ओके, तो अब आप होमवर्क के, हमारा नेक्स्ट लेक्चर के तक टाइम तक आप क्या करो, होमवर्क के लिए ये पूरा चैप्टर एक बार खुद से रिवाइज करो। अगर कुछ डाउट्स होते हैं तो नेक्स्ट लेक्चर में पूछो। ओके, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग क्या करेंगे, इसका जो एक्सरसाइज है वो थोड़ा सा सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ज्यादा डिटेल में नहीं, बस जो मेन पॉइंट्स होंगे वो पर्टिकुलर आंसर के वो हम लोग देखेंगे, ठीक है? और वो आंसर्स मुझे आपसे चाहिए, तो आप इसका अच्छे से रिविजन करके रखो पूरे चैप्टर का। ओके, वेरी गुड। सो फॉर नाउ थैंक यू एंड बाय, विल मीट इन द नेक्स्ट लेक्चर।